سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم. محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم. آج کی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں, میں ہوں علی روحانی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا آفیشیل یوٹیوب چینل. محترم ناظرین و سامعین, آج کی ویڈیو کا عنوان یا موضوع ہمارا جو پہلا ایک حصہ اپلوڈ ہو چکا ہے, مکتب و ملت تشیع کی موجودہ حالت اور اس کے پانچ بنیادی اسباب. پچھلے ویڈیو میں ہم نے دو اختصار وقت کے پیش نظر, ویڈیو لینتھی ہو گئی تھی, تو ہم نے صرف دو پوائنٹ ڈسکس کیے تھے جن میں سے ایک قرآن نہج البلاغہ سے دوری اور کہانیوں سے قربت کے عنوان سے تھا, اور دوسرا جو تھا تعلیمات کی جگہ رسومات, یعنی تعلیمات اہل بیت کی جگہ رسومات نے لی اور اس طرح سے مکتب کس طرح سے زوال پذیر ہوا اور نوجوانوں کے ذہان جو ہیں وہ تربیت سے محروم رہے. آج کی انشاءاللہ باقی جو تین موضوع ہیں آج کی ویڈیو میں سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں, اور اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب کیا ہوا ہے تو اپنے دوستوں کو, احباب, کمیونٹی میں, فیملی میں, اپنے کولیگز میں اس کے لنک شیئر کیجئے تاکہ ہمارا یہ پیغام توحید و ولایت جو ہے یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. اس کے بعد بات کرتے ہیں جی آج کے پہلے, یعنی جو باقی تین ہمارے پوائنٹ رہ گئے تھے, جو پانچ بنیادی اسباب ہیں, دو اسباب آپ کی خدمت میں پیش کیے تھے, ان میں سے جو باقی تین ہیں ان تینوں میں سے جو پہلا ہے علماء کا کردار اور ان کی سیاسی دھڑے بازیاں. یعنی مکتب تشیع اور قوم تشیع کو جو پاکستان میں اس وقت خاص کر موجودہ حالت کا سامنا ہے جی, جہاں پہ مکتب کی تعلیمات قرآن اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی فرامین کی روشنی میں عقائد اور اعمال کی ترتیب اور زندگی کا لا عمل ترتیب دینے سے جو قوم دور ہو رہی ہے, اور آج آپ دیکھیں 80 سے 85% جو نوجوان بچے بچیاں ہیں وہ محض چند رسومات کو ہی پورا مکتب سمجھے بیٹھے ہیں, چند رسومات کی ادائیگی کو ہی جناب شیعہ ہونے کے لیے کافی سمجھے بیٹھے ہیں. اس کی جو بنیادی وجوہات میں سے تیسری وجہ علماء کا جو کردار اس میں رہا, یعنی علماء جو نگبان تھے اس مکتب کے غیبت کبرا میں, اور امام جمعہ جل اللہ تعالیٰ فرج شریف جو ہیں وہ اپنی ایک توقیع مبارک میں یہ لکھتے بھی ہیں, یعنی ہمیں ہدایت بھی دیتے ہیں کہ ہماری غیبت میں جناب علماء سے آپ متمسک رہیے اور ہماری حدیث بیان کرنے والے راویوں کے ساتھ جڑے رہو. یعنی جو خلاصہ ہے اس کا وہ ہماری طرف سے تم پر حجت ہے اور ہم اللہ کی طرف سے ان پر حجت ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ مکتب تشیع کے پاس جو آج آئمہ اطہار کی تعلیمات کا ایک ذخیرہ موجود ہے, اس کو علماء بزرگان نے اپنی زندگیوں کا سمجھوتا کر کے, کمپرومائز کر کے, اپنی آزادیوں کے سمجھوتے کر کے ہم تک پہنچایا ہے. یعنی مکتب تشیع کے پاس آج جو کچھ بھی ہے, یعنی مختلف تفاسیر ہیں, ترجمہ قرآن ہے, مختلف احادیث ہیں, اخبار ہیں, مختلف جی مختلف جو ہم پہ فضائل اور مصائب کی چیزیں ہم تک پہنچی ہیں ان کی اگر آپ تاریخ دیکھیں تو ہمارے لیے تو بڑا آسان ہے, کتاب لی اور کھول کے پڑھ لیا جناب, لیکن ان کو اکٹھا کرنے میں کس قدر علماء کو مشکلات, تکالیف کا سامنا کرنا پڑا, کسی کی زبان گدی سے کھچوا دی گئی, کسی کو دو گھوڑوں میں باندھ کے اس کی دونوں ٹانگیں اور سینٹر سے چروا دیا گیا, چیر دیا گیا, کسی کو ساری عمر قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنی پڑی, کسی کو زہر دے دیا گیا, کسی کو جناب علاقہ بدر, ملک بدر, شہر بدر کر دیا گیا. تو یہ اتنا آسان نہیں تھا آئمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کے علوم کا جو تسلسل ہم تک پہنچا ہے, اس کے پیچھے علماء بزرگان کی بے پناہ قربانیاں ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن دوسری طرف یہ بھی حقیقت ہے کہ آج جو مکتب کے بچوں بچیوں کے پاس اصل اور خالص عقائد اور تعلیمات نہیں ہیں, اس کے پیچھے بھی کچھ علماء کا کردار ہے جی. وہ کیسے ہے اس کے اوپر اب اس حصے میں روشنی ڈالتے ہیں. تو علماء کا وہ کردار کیسے ہے, یعنی یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے
कि जनाब जो हमने पहले अर्ज़ की कि आज जो कुछ मकतब के पास है वो अल्लाह ताला की इनायत और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के वसीला के बाद उलमा बुज़ुर्गान की मेहनत और कुर्बानियों का नतीजा है, लेकिन जो कुछ नहीं है उसमें उलमा का किरदार, ख़ासकर पाकिस्तान की हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में मौजूदा जो हालात हैं वो मेरे अजीज़ो इसलिए है कि उलमा कराम जो इस कश्ती के नाखुदा थे, मल्ला थे, जो इस सफ़र के जनाब मोनीटर कर रहे थे, क़्यादत कर रहे थे नायब कप्तान की हैसियत से, चूँकि कप्तान तो वक़्त के इमाम हैं लेकिन उनके नायबीन आमा की हैसियत से, उन्होंने जब मिंबर से सरेआम शिर्क को फैलता देखा, उन्होंने जब मिंबर से कुरान की जगह कहानियों को फैलता देखा, उन्होंने जब तालीमात मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की जगह खुराफात को आम होते देखा, उन्होंने जब जनाब नहजुल बलागा और सहीफ़ा कामला जैसी अजीम और मोतबर किताबों की जगह जंतरियों और कहानियों और लकड़हारे की कहानियों को फैलता देखा तो अफसोस के साथ, और उन्होंने मुख्तलिफ बिदात को फैलता देखा, उन्होंने अफसोस के साथ इस ज़िमन में जो किरदार उनका बनता था वो अदा नहीं किया। और बात फिर यहाँ पर रुकी नहीं मेरे अजीज़ों, ना सिर्फ किरदार अदा ना किया एक अक्सरियत ने, एक मजॉरिटी उलमा ने, बल्कि जिन उलमाए हक ने अपनी जानों को, अपनी इज्जतों को दाव पर लगा के इन बिदात और खुराफात के ख़िलाफ़ कलमा हक बुलंद किया, उनका भी उस तरह से साथ ना दिया कि जिस तरह से साथ देने का हक था, जिसकी वाजह मिसाल बार बार देनी पड़ती है। जनाबे आयतुल्लाह शेख मोहम्मद हुसैन नचवी अल मरूफ ढकू साहब हाफिज़ुल्लाह ताला, उन्होंने जब सन 60 के अवाइल में जब वो पाकिस्तान तशरीफ़ लेके आए 60 या 70 की दहाई में, और उन्होंने आके जो मकतब की हालत देखी और उन्होंने देखा कि जनाब जिस मकतब की पहचान तौहीद थी और जिस मकतब की पहचान जनाब नहजुल बलागा सहीफ़ा कामला थी, जिस मकतब के अंदर बरपा होने वाली मजालस को यूनिवर्सिटियों का लोग दर्जा देते थे कि जनाब शीयों के बच्चे इन मजालस में जाते हैं 2-4 साल तो जनाब पूरा आधा आलम तैयार होकर बाहर आ जाता है इन मजालस से, तो जब उन्होंने ये सारी खुराफात को और सारी तरतीब उल्टी हुई देखी कि जनाब यहाँ पे तो पूरा मजलिस का पैटर्न बदल दिया गया है, उसको सुकेड़ के सिर्फ फ़ज़ाइल और मसाइब के हद तक रख दिया गया है, तो उन्होंने इन बिदात और खुराफात के ख़िलाफ़ तहरीरन और तकरीरन एक अमली जहाद का प्रोग्राम बनाया। मुझे अच्छी तरह याद है आज से काफ़ी साल पहले किबला जामिया में तशरीफ़ लाए थे तो उनकी मजलिस के बाद एक सवालों जवाब का सेशन था जो किबला हाफज़ रियाज नचवी साहब के दफ्तर में था, यानी एक मुलाकात जिसमें हमारे एक मरहूम दोस्त मलक अरशद अवान साहब जिनके साथ हम गए थे, तो किबला इस चीज़ का इजहार फरमा रहे थे कि मुझ समेत यानी किबला ढकू साहब समेत टोटल 4 से 5 उलमा ने यह तहैया किया था उस वक़्त कि जनाब अब हम पीछे नहीं हटेंगे, हम इन बिदात और खुराफात के ख़िलाफ़ जनाब जहाँ तक जा सके हम जाएँगे। लेकिन बदकिस्मती के साथ उनमें से एक बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ा पाकिस्तान में उनकी पहचान है, हम उनका नाम नहीं लेंगे, तफासिर भी उन्होंने लिखी, मुख्तलिफ कुतब भी लिखी, लेकिन बदकिस्मती से सबसे पहले साथ उनका छूटा। ज़ाहिर है सिलसिला मजालिस नहीं मिलता ऐसे उलमा को, महाफिल पढ़ने का मौका बहुत कम मिलता है चूँकि अक्सरियत गालियों की है और वो इन साहबान को मुकसर या वहाबी कह के बुलाते हैं तो इनको मजालिस, तो खैर पहले वो नाम टूटा, उसके बाद कुछ अल्लाह को प्यारे हो गए और कुछ जो है ढकू साहब के साथ होने वाला जो सलूक था, जिस कौन सी गाली है जो उस बंदे को नहीं पड़ी, वो कौन सा इल्ज़ाम है जो ढकू साहब किबला के ऊपर ज़ात के ऊपर नहीं लगाया गया, और वो कौन सा प्रोपेगंडा है जो उनके ख़िलाफ़ नहीं किया गया, कभी उनको सऊदीया का एजेंट, कभी उनको रियाल खोर मौलवी, कभी उनको जनाब कहा गया कि एक बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान में गुजरा है जिनको मुबल्लिग़ आज़म भी कहा जाता है, उनके नाम से याद किया जाता है, उन मौसूफ़ ने जनाब ये एक ख़बर फैलाई, चूँकि मैं उस मकतब से उठ के आया हूँ जिसका ताना ढकू साहब को दिया जाता है, मैं वहाँ से कन्वर्ट होकर शिया आया हूँ, शिया हुआ हूँ, तो मुझे अच्छी तरह पता है कि इसके वहाँ पर क्या लिंक्स हैं और ये उनके एजेंडे पर चल रहा है। तो इस तरह की चीज़ें खैर देख के कुछ जो बाकी 2-3 बेचारे रह गए थे वो खायफ हो गए और दबे छुपे लफ्ज़ों में उन्होंने जनाब हमायत जारी रखी, लेकिन सरेआम आके ढकू साहब की बरमला जो एक हमायत आलम हक की होनी चाहिए थी वो ना हो पाई। दूसरा, हमारे मेंबर को बिल्कुल छुतरे बेमहार की तरह आज़ाद छोड़ दिया गया, यानी जिसको कोई और काम नहीं आता था जब उसने देखा कि यार ये ज़ाकरी वाला काम तो सबसे बेस्ट है, मतलब कि इज़्ज़त अलहदा होती है, पीरो मुर्शद की तरह इस्तकबाल किया जाता है, न्याजें दी जाती हैं, खलाई जाती हैं, हत्ता कि ड्राइवरों को जनाब नवाजा जाता है, और पूरे साल में जनाब बस एक डायरी ख़रीद लो और उसके बाद अगर एक भी मजलिस आपकी क्लिक कर गई तो उसके बाद जनाब आपको रोटियों की कमी कोई नहीं। चौथा,
यानी ये भी उलमा देखते रहे, उलमा ने कोई क्राइटेरिया, कोई मेयार वज़ा नहीं किया, कोई आपस में सर जोड़ के नहीं बैठे कि जनाब एज आ कुव्वत, एज आ कायद या एज आ लीडरान रहबरान हम जनाब ये जो सूरत हाल देख रहे हैं, इसके बाद हम ये एक मेयार वज़ा कर रहे हैं, क्राइटेरिया वज़ा कर रहे हैं कि मिंबर पर सिर्फ वो शख्स आएगा। ठीक है, किसी के पास अगर दुनियावी किसी मदरसे का वो सनद या वो सिलसिला नहीं भी पढ़ सका वो, लेकिन उसके अकायद कम अज़ कम अकायद पर वो कम्प्रोमाइज नहीं होगा, वो कुरान और अहले बैत की तालीमात से बाहर नहीं जाएगा, वो शेखियत सूफियत गालियत के अफकार का प्रचार नहीं करेगा। और ये होता तो होना तो ये चाहिए था कि इसको एक तहरीरी तौर पे अलामिया जारी किया जाता और हर जाकिर या हर आलम से उसके ऊपर साइन करवाए जाते और इसी तरह फिर हुकूमत से या अदालतों से चीज़ को प्रूफ करवाया जाता कि जनाब हमारे जो मुसलमा कायदे हैं वो ये हैं, हम तौहीद से बाहर नहीं जाते, हम उन हदूद से बाहर नहीं जाते जिसको वज़ा और उस लकीर को खींचने वाले सरकार मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम हैं। और उसके बाद इसको गवर्नमेंट से बकायदा प्रूव करा के इसको एक मेयार और एक क्राइटेरिया बना दिया जाता कि अब जो इस मेयार से हटके मिंबर पे गुफ्तगू करेगा वो शीयत से सिर्फ खारिज नहीं है बल्कि आज के बाद उसे पाकिस्तान के किसी हिस्से में मजलिस पढ़ने का मौका नहीं दिया जाएगा। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि वो बानी जो इन जाकरों इन गालियों की वाह वाह इनके मतलब इस तरह की तकारीर से खुश होके बड़े उछलते कूदते हमें नज़र आते थे, ये बदकिस्मती से वही दौलतमंद और सरमायादार तबका था जो कि मुख्तलिफ उलमा के चंदों की सूरत में मदरसों को भी सपोर्ट करता है, कईयों के बिजली के बिल अदा करता है, कईयों का जो महाना लंगर का खानों का स्टूडेंट्स के लिए सिलसिला है वो भी इन्हीं वानियान में से कईयों ने कुछ ज़िम्मेदारी ली, कईयों ने कोई ज़िम्मेदारी ली। लेकिन अफसोस के फिर इन बिदात और खुराफात के ख़िलाफ़ आवाज़ हक या कलमे हक उठाने के लिए ये मजबूरियाँ इनके पाँव की बेड़ियाँ बन गई और ये मिंबर के साथ ये सलूक होता देखते रहे देखते रहे देखते रहे। कहीं कहार कोई सवाल उठ गया तो दबे लफ्ज़ों में उसकी मजम्मत कर दी, कहीं कहार किसी ने बहुत बड़ी गुस्ताखी कर दी या मुकद्दसात अहले सुन्नत के हवाले से बकवासियात करके माशरे में फितने का सबब बना तो जनाब फिर जब देखा कि अब आग ज़्यादा फैल गई है तो उसके ऊपर दो चार लफ्ज़ों का पानी छिड़कने की कोशिश की, इससे ज़्यादा हमें कुछ भी नज़र नहीं आता। और फिर इससे भी मामला आगे बढ़ गया, मतलब कि ज़ाकरीन या मदरसों से ना पढ़े हुए या बकायदा उलमाए हक़ से कस्बे फैज़ जिन्होंने नहीं किया हुआ उन ज़ाकरीन के अलावा इस गलू और शिर्क में जनाब मुलव्वस हो गए, इन्वॉल्व हो गए ऐसे ऐसे साहिब इमामा कि जिनके नाम पे ऊपर लोग एतमाद करते थे बल्कि करते हैं आज भी, उनकी फॉलोइंग जो है एक आलम बाहक। आप मैंने अक्सर आपको कहा कि आप जब देखना चाहें कि लोगों के सुनने का मेयार क्या है, लोग इस्लाह या कायद के लिए कितने के सीरियस हैं, तो आप हमारे चैनल का हाल देख लें, हमारी व्यूरशिप देख लें और जो मजालिस के टोटे या क्लिप या नोहे कसीदे या कवालियाँ या आजकल जो एक नया ट्रेंड चढ़ा है कि ख़वातीन मनकबत ख्वाहें आ गई हैं, नोह ख्वाह आ गई हैं मेकअप करके फुल सिर्फ एक अलामती हिजाब करके जनाब, हाँ जी वो पंजाबी में कहते हैं गोंगुलों तो मिट्टी चाड़ना कि जनाब लोग कहें जी चलो है तो पर्दे में ना, बाकी कोई कसर नहीं छोड़ती हैं पूरी फुल तैयारी श्यारी करके, तो उन चैनल्स को देख लें। और हमारे चैनल जहाँ से तौहीद व वलायत की खालिस तालीमात आप तक पहुँचाई जाती हैं, हमारे सब्सक्राइबर्स देख लें, उनके देख लें, उनकी व्यूज़ देख लें कि एक घंटे के अंदर अंदर वीडियो के व्यूज़ कितने हो जाते हैं, हमारे देख लें कि जनाब एक हफ़्ते के बाद भी कितने होते हैं। तो ये फ़र्क यानी एक कुलिया आपको बताया है कि लोगों के सुनने का मेयार फिर बदलता गया जब लोगों ने देखा कि यार अगर फलां आलम गलत होता तो पाकिस्तान में इतने इतने बड़े जनाब आयतुल्ला लेवल के बंदे बैठे हैं, किसी ने उसको मना नहीं किया मजलिस पढ़ने से, किसी ने उसके नज़रियात को चैलेंज नहीं किया, कोई चैलेंज नहीं दिया गया हो तो मजलिस में गलत बकवास करके गया हो हमारे सामने बैठो, कुछ भी नहीं। तो ये सिलसिला चलता रहा, उलमा देखते रहे, बदकिस्मती से उलमा की जनाब जो तवज्जो थी जो इंटेंशन थी वो सियासत की तरफ जब मुतवज्जे हुई, खासकर किबला मुफ्ती जाफ़र हुसैन अलैहि मुकामाऊ के बाद जो सूरत हाल पेश रही वो फिर सबके सामने है। मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ आज भी इलहाक हो रहे हैं, हर इलेक्शन के वक्त कोई ना कोई नई सियासी पार्टी क़्यादत के रोले वो कायदे मिल्लत हैं, हमारी तरफ से जनाब सारे हैं, हमें किसी से हमारी वीडियो से ये असर ना निकाला जाए कि हम किसी मोहतरम शख्सियत के नहीं, हम एक खाका पेश कर रहे हैं, हम हमारे लिए सारे कायदे मिल्लत हैं भाई, जब बने सारे कायदे मिल्लत हुए हम इन सियासी उससे दूर हैं, हमारा मकसद खालिस तालीमात की तबलीग और तरवीज है। खैर अच्छा, कुछ लोगों ने उनको कायदे मिल्लत मान लिया, कुछ इधर चल पड़े कुछ उधर चल पड़े, वो सियासी एक जो तकसीम हुई
यानी सियासत की बुनियाद पर और सियासी वाबस्तगियों की बुनियाद पर जो कौम तकसीम दर तकसीम होती गई वो सिलसिला आज तक जारी है। अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हुए, आप देख लें कि जनाब दो शदीद तरीन मुखालफ पार्टियों का इलेक्शन था और दो शदीद तरीन मुखालफ पार्टियों को दो शीयत के बड़े धड़े जो हैं वो सपोर्ट कर रहे थे। एक तरफ वो धड़ा है जनाब, वो सियासी जमात थी कि जिनको बकौले अदालत कहा गया कि जनाब ये अपनी जो है वो साबित नहीं कर सके असासों की जो वो है कि इन्होंने कहाँ से किन ज़राया साबित नहीं कर सके, और एक तरफ वो पार्टी है जिसके ऊपर जनाब मुख्तलिफ उनवानात से मुखालफत मकतब अहले बैत के ठप्पे लगते रहे। उनका पिछला दौर अभी गुजरा सिलेबस के हवाले से और सानिया पेशावर के मरूमीन के, यानी इस तरह की कोई हज़ारा बरदरी के। तो कहने का मकसद ये है कि ये इनका फिर आलम हाल हो गया कि जनाब सारी चीज़ें बलाए ताक फेंक के सियासत, मकतब के अंदर क्या हो रहा है, मकतब के अंदर तौहीद की जगह गालियत ने कैसे ले ली, खामोशी, कोई नज़रसानी नहीं। मेरी नज़र में, मेरी जितनी ज़िंदगी है, जब मैंने होश संभाला तो मुफ्ती जाफ़र साहब की वफात के कुछ अर्से बाद जब हमने होश संभालना शुरू किया और ख़ासकर जब शीयत की तरफ आए या समझना शुरू किया, मैंने आज तक किसे इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पर शदीद किस्म की एहतजाज या शदीद किस्म की मजम्मत किसी नासिर मिल्लत किसी कायदे मिल्लत के मुंह से मैंने नहीं सुनी। ख़ासकर साहिब मामा जब शिर्क व गुलूफ करके जाए, ख़ासकर जनाब ये जो मुख्तलिफ इलाकों के मुख्तलिफ उलमा हैं, कराची के शहनशाह हैं जनाब, कराची के वो बादशाह हैं, जब वो आके कहें कि जिब्राइल का जनाब वही लेने का सोर्स जो है वो अल्लाह नहीं माज़ल्ला जनाब सईदा से वो लेते थे, जब वो कहे अली को रब कहने की गुंजाइश निकलती है, हैं जी, उसके बाद जब वो कहे कि जनाब छोटी मोटी चीज़ें मांगनी हो तो दरबार फलां सूफ़ी के दरबार, मैंने नहीं किसी नासिर मिल्लत कायदे मिल्लत की राग भड़कती उसमें देखी कि हाँ इतना ज़रूर हुआ कि उनको बंद कमरों में, यानी शिर्क वो सरेआम फैला रहे हैं, अफवाहें वो इस तरह की बेबुनियाद चीज़ें जो आइमा से मंसूब नहीं हो उसको सरेआम मेम्बरों पर फैला रहे हैं सरकार मौसूफ, और वजाहत उनसे ली जा रही है बंद कमरों में ड्राइंग रूमों में। उसके बाद एक जनाब आठ आने या एक रुपये या दो रुपये के पेपर पे एक वजाहतनामा जारी किया जाता है कि जनाब मसूफ तशरीफ़ लाए थे, इनका बड़ा एहसान, इतनी बड़ी हस्ती शहनशाही प्रोटोकॉल के हामिल ये हमारे पास तशरीफ़ लाए और बंद कमरे में दो बंदों या तीन बंदों के सामने हमें वजाहत पेश कर गए, हम मुतमईन है, कौम भी मुतमईन हो जाए, लो अल्लाह अल्लाह तो खैर सर। ये हाल होता रहा जनाब, ये किरदार रहा उलमा का। और जब ख़ास कर जैसे मैंने कहा कि सियासी वाबस्तगियों का सिलसिला शुरू हुआ और मकतब का जो, यानी मकतब के आप रूहानी बाप थे कौम शिया के जनाब, आप ना खुदा थे इस कश्ती के, आपने कैसे इस चीज़ को नज़रअंदाज किया, कैसे आपने जनाब नासर मुल्तानी और बड़े बड़े नाम हैं, अब मैं किस किस का नाम लूँ, जनाब अकल जैदी, ये आसफ़ रज़ा, कोई पान फरोश, किसी का कोई रेड़ी का सिलसिला, कोई वेला, जनाब दो चार लफ्ज़ सीखे, डायरी पकड़ी और मेम्बरों पर, आपने कैसे इनको इजाज़त दे दी कि आके मकतब का जनाब बेड़ा गर्क करते रहे करते रहे करते रहे करते रहे यहाँ तक के मौजूदा हालत। और अभी आगे इश्क के इम्तिहान और भी हैं, अभी आप दो अभी दो चार साल बाद देखिएगा कि क्या क्या बिद्दतें सामने आती हैं, तो आप लोग कैसे बर्दाश्त करते रहे। यानी एक तरफ आपको एतराज़ होता है कि जनाब दीन की बात हमारे अलावा करे कोई ना, हम कुम्मी हैं, हम नजफी हैं, हम साहिब मामा हैं, और एक तरफ आपने मकतब का बेड़ा गर्क होने दिया। किन चीज़ों ने आपकी ज़ुबान पे ताले और आपके पाँव में बेड़ियाँ डाली रखी, किन मुफादात ने, वो ज़रा आप खुद ही वजाहत फरमाएं। और मकतब की मिंबर की कोई तकद्दस होता है, कोई क्राइटेरिया, को मेयार होता है। इंसान जब शॉपिंग जूते कपड़े और इस तरह की चीज़ें या मोबाइल ख़रीदने आजकल जाता है तो 100 किस्म के उसके जहन में तहफ़ुज़ात होते हैं, ये ना हो वो ना हो, और यहाँ पर जनाब परवाह ही कोई नहीं, यहाँ पर क्राइटेरिया ही कोई नहीं। इसके बाद हम चलते हैं कि जनाब मजालिस और मिंबर हुसैन अलैहिस्सलाम, वो मिंबर जो मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है, मिंबर मुर्तज़ा भी है, लेकिन उसको ख़ास जो मुंसलिक किया जाता है मजालिस की वजह से कि ज़िक्र हुसैन की मजालिस सारा साल, वो मिंबर हुसैनी बना। इसके बाद जो चौथा पॉइंट है या चौथा सबब है इस कौम की मौजूदा हालत का मकतब की, वो ये है कि वो मिंबर जो हमारे लिए तरबियत गाह का काम करता था और इसी से मुंसलिक साल भर में कुछ नोआ खानों की तरफ से आने वाले मरसी और नोआ खानी की केस्टें, उस ज़माने में केस्टें थी, फिर सीढ़ियाँ बनी और अब तो जब मोबाइल के ऊपर आप यूट्यूब से, बहरहाल तो ये तरबियत गाहें थी
यानी मिंबर हुसैनी भी और आप कुछ 40-50-60 साल पुराने नोआ खानियों के और मरसिया खानियों की महफ़लें या उनका जिक्र सुन लें, किताबों में भी मौजूद हैं, पढ़ लें, आपको पता चलेगा उनके अशार में भी एक तरबियत का पहलू झलकता था। शायरी के ज़रिए उन्होंने तरबियत करनी होती थी। बदकिस्मती से जो चौथा सबब है वो ये है कि जब ये तरबियत गाह प्रोफेशनल इंडस्ट्री की शक्ल इख्तियार कर गई, जब मजाले से हुसैनी अलैहिस्सलाम को ज़िक्र हुसैनी अलैहिस्सलाम को, ज़िक्र शोदाए करबला को, ज़िक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को बाकायदा एक कारोबार और तजारत की शक्ल दे दी गई, यानी जब तय करने शुरू हो गए पैसे, तब भी उलमा खामोश रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कि जब ज़िक्र हुसैनी की एक मजलिस के हज़ारों में, फिर लाखों में, और अब अशरे जो हैं करोड़ करोड़ में भी पड़े जा रहे हैं, और ये जब एक इंडस्ट्री की शक्ल बन गई, एक कारोबार बन गया, और आप देखें इन मुश्तंडों, इन ज़ाकरों, इन मौलवियों, उलमा सू की मैं बात कर रहा हूँ, उलमा हक को मारा सलाम है, कि इन्होंने जब इसको कारोबार बनाया तो उसके बाद जनाब इनकी इन्होंने इतना वो कर लिया कि 7 नस्लें ज़ाकरी भी ना करें बैठ के खा सकती, प्लाटों में इन्वेस्ट, मुख्तलिफ जनाब कंस्ट्रक्शन के बिजनों में इन्वेस्ट, किसी ने बाहर इन्वेस्ट कर दिया, किसी ने को चेन ऑफ फलां कारोबार शुरू कर ली, चेन ऑफ फलां बिजनेस, सारा साल जनाब टैक्स इनसे लेने वाला कोई नहीं, इन मुश्तंडों से लाखों करोड़ों रुपया ज़िक्र हुसैनी के एवज तय करके लेते हैं, इनसे कोई टैक्स का पूछने वाला कोई नहीं, इनको शुतरे बे मुहार को कोई लगाम डालने वाला कोई नहीं, कोई कायद कोई रहबर हमारा सामने आके बानियान की सरजनिश नहीं करता कि खबरदार जिस बंदे ने तुमसे मजलिस के जिक्र के पैसे तय किए उसको तुम नहीं पढ़वाओगे, ये हमारा मरकज की तरफ से पैगाम नहीं। अब मैंने कहा भाई अब मैं एक जाकर को 5 लाख रुपया दे के शिरक और गुलूफ की महफ़लें मजालिसें सजा रहा हूँ, और मैं ही वो बंदा हूँ कि जो जनाब मुख्तलिफ मदारिस को महीने का 1 लाख, किसी को 50,000, किसी को 30,000 डोनेशन दे रहा हूँ, तो मेरे शिरक और गुलूफ की मजालिस की मजम्मत करने की किस मौलवी में हिम्मत होगी, उसने अपना चंदा बंद कराना, ये सूरत हाल रही, ये इंडस्ट्री की जगह बन गई। दूसरी तरफ जो तरबियत गाह थी नोआ खानी, मरसिया खानी, जो आपके जज्बात को करबला की तरफ, आपके तखैल को शोदाए करबला की तरफ ले जाते थे, उनका हाल देख लीजिए, उन्होंने जनाब अपने आप को आर्टिस्ट कहना शुरू कर दिया। मोहतरम नदीम सरवर साहब, नदीम रज़ा सरवर साहब, हमारे आपके सब के आइडियल, अल्लाह ताला ने कौन सा शोहरत का ऐसा मुकाम है जहाँ तक इस शख्स को नहीं पहुँचाया, इसका इंटरनेट पर इंटरव्यू पड़ा हुआ है, और ये वो मशहूर नात ख्वाह हैं, मैं उनका नाम भूल गया हूँ जी, हमारे बचपन का वो ज़हे मुकद्दस जिन्होंने नात पढ़ी थी, वही ज़फ़र कासमी, कारी वही ज़फ़र, उनके बारे में गुफ्तगू आज से कुछ 7-8 साल पहले एक चैनल, अपना चैनल था मेरा ख्याल है, उसको इंटरव्यू देते कह रहे हैं कि जनाब आर्टिस्ट का कोई मसलक नहीं होता, मैं सुनियों में पढ़ूँ, शियों में कारी वही ज़फ़र कासमी पढ़े, तो हम आर्टिस्ट हैं, हमारा कौन सा मसलक, एक तरफ सफ़ीरेज़ आ, एक तरफ जनाब ज़ाकरे सईदा सकीना सलामुल्लाह अलैहा, एक तरफ आर्टिस्ट, और फिर इनके आप लाइफस्टाइल देखें, दूसरी तरफ जो कमी थोड़ी सी रह गई थी, यानी ये शख्सियत जो नदीम सरवर साहब हैं, ये यूनिवर्सिटी का दर्जा रखते थे नोआ खानी में, लोग इनसे इंस्पायर थे, मैंने बहुत से ऐसे सुन्नी घर देखे हैं कि जो शियों से शदीद नफरत करते हैं इस बंदे को सुनते थे, लेकिन देखें कि अपने उस बुलंदी पर पहुँच के जहाँ मालो दौलत की कोई फिक्र ना रही, बच्चे बाहर पढ़ गए, बच्चे अब भी बाहर हैं, जहाँ इनको थोड़ा सा अपने आप को संभालना था, शैतान लईन के हमलों से महफूज रखना था, अफसोस ये जनाब मॉडर्निज्म का शिकार हुए, और इनके नोहों में जहाँ हमें झलक नज़र आती थी एक जज्बे की, जज्बा कुर्बानी की, जहाँ दर्द लिखने वाला जो इनको लिख के देता था, ये ऐसे तरीके से पढ़ता था इंसान कि जनाब आपके अंदर से सारे जज्बात को खींच लेता था, वहाँ इनके नोहों में हमें बाल छटकते नज़र आ रहे हैं सरकार, जुल्फे लाते नज़र आ रहे हैं, गर्दन को बार बार झटके दिए जा रहे हैं, और ऐसे अपने आप को पेश किया जैसे माशाल्लाह ये जनाब एक बढ़ती हुई एज का सुपरस्टार फनकार आदमी है, और आगे इनके बच्चे क्या कर रहे हैं, अब जो इन्होंने कसर थोड़ी छोड़ी तो पीछे जनाब एक मोहतरम और तैयार हुए फरहान अली वारस के नाम से, उन्होंने कहा मसला ही कोई नहीं नदीम सरवर साहब, जिथे तुसी कमी छड़ती है, जिथे जनाब तुसी मॉडलिंग से ताड़ी कमी को तैयार रह गई हैं, मैं हाज़र, लग्जरी गाड़ियों के साथ तस्वीरें शेयर करना, लग्जरी लाइफस्टाइल अपना शेयर करना, करोड़ों रुपया सालाना कमाना जनाब मुख्तलिफ ममालिक के दौरे, ठीक है उसमें आपका कोई वो नहीं है, अगर आप इसको खालिस्तन तरवीज मजहब हक्का की उसके लिए इस्तेमाल करें तो हमें इसमें कोई इशू नहीं, लेकिन मसला ये है कि आपने जनाब अपनी अपनी गाड़ियों में सवारियाँ मकतब अहले बैत या तालीमात अहले बैत के नाम पर बैठाई हैं, उनको उतार के आप नुसैरिया स्टेशन में आते हैं,
गालिया स्टेशन में उतार के आते हैं, शेखिया स्टेशन में आप उतार के आते हैं, सूफिया स्टेशन में आप उतार के आते हैं, करोड़ों रुपया आप हड़प भी जाते हो कौम का और उनको देते क्या हो, वो फिर सारों के सामने है, ज़ुबान जर्द आम है। आप अल्लाह शाफ़ी अल्लाह काफ़ी को फरहान अली वारा साहब साइड पे करते हो, अली शाफ़ी अली काफ़ी को मुतारफ़ कराते हो। बहरहाल जब इंशाल्लाह कभी मौका मिला, कभी आप लोगों को गुस्सा आया, हमारी छोटी सी आवाज़ है, हम छोटे से खाकसार बंदे हैं, कभी उस कराची के शहनशाह को गुस्सा आया, मैंने उसके ऊपर वीडियो भी बनाई है कि उससे 5 इल्मी सवाल, कभी तुम लोगों में से किसी को गुस्सा आया और उस गुस्से में अल्लाह करे तुम एक दफ़ा मुझे मुनाजरे का चैलेंज कर दो तुम्हारे उस शहनशाह समेत, इंशाल्लाह बातें तो होंगी तब जी। बहरहाल ये चौथी वजह जनाब, इसको इंडस्ट्री बना दिया गया, जब ज़िक्र हुसैनी के पैसे तय होने लग पड़े, जब ये आर्टिस्ट बन गए, सफ़ीर अज़ाओं से आर्टिस्ट की तरफ इनका सफ़र जारी और सारी हो गया, लाखों करोड़ों रुपये मुख्तलिफ कंपनियों से साइन करे, नोहे बेचने शुरू कर दिए, उसके बाद आज कौम की हालत आपके सामने है। आज किसी को नहीं याद कि सहीफ़ा सजादिया में या तालीमात दीगर में आइमा ने मोमिन की पहचान क्या बताई है, आज सबको ये याद है कि नदीम सरवर इस हाथ में डोरियां बांधता है, इस हाथ में कड़े बांधता है, जुल्फ़ें इतनी रखता है और एक नोहे में 80 दफ़ा जनाब ऐसे ऐसे लाजमी, ये है मोमिन की पहचान। आज किसी को नहीं याद कि मौला कायनात ने खुतबा जो दिया, जब एक बंदे ने इसरार किया मोमिन की पहचान बताएं, आपने इग्नोर किया, उसने फिर इसरार किया, आपने फिर नज़रअंदाज किया, तीसरी दफ़ा जब बताया तो वो बंदा अभी आधी निशानियां भी नहीं सुन पाया था कि वहीं पे हार्ट फेलियर से मर गया, और मौला ने कहा कि यकीनन नसीहत वाली बातें जो हैं नसीहत पज़ीर दिलों पर ऐसे ही असर करती हैं, वो निशानी आज किसी को नहीं याद। आज इसका फरहान बारस का फरारियों में घूमना, महंगे जनाब और मुख्तलिफ़ एक्टरों के साथ, सर्टिफाइड एक्ट्रेसों के साथ, जो आज भी जनाब मॉडलिंग और उससे वाबस्ता उनके साथ रमज़ान की ट्रांसमिशनें करना, ये सबको याद है। इनके रंग बिरंगे कपड़े मोमन की पहचान है, वो सबको याद है, और इनके बीचों बीच फिर अपना रास्ता बनाता हुआ एक ऐनक वाला जिन, जिसने पूरी कौम को गुलूब और शिरक पर लगा दिया, उसके पीछे जनाब फिर एक और छन छन करती सरकार वहाँ से बरामद होती है। बहरहाल ये तरबियत गाहें जो थी, ये जब इंडस्ट्री का शक्ल इख्तियार कर गई, प्रोफेशनलिज्म का शिकार हो गई, तो कौम का फिर ये हाल, मौजूदा सूरत हाल आपके सामने है। उसके बाद जो पांचवा और आखिरी सबब हमारी नज़र में है वो ये है कि इसी बीचों बीच एक और काम होता रहा, एक तरफ बदबख्तों का एक ऐसा टोला तैयार होता रहा इन्हीं ज़ाकरीन की मिली भगत से जी, और इन्हीं उलमा सू की मिली भगत से, कि जो सुबह शाम हमारे मुज्तहिदीन फुका और इनके दरमियान होने वाले इल्मी इख्तलाफात को अवाम के सामने जनाब ऐसे पेश करता रहा कि जैसे खुदा ना खास्ता ये कोई इल्मी इख्तलाफ नहीं, ये ज़ाती कुछ सीटों की लड़ाई है, मफादात की लड़ाई है, और उलमा दुश्मनी के ऊपर इस तरह से उतर आया कि जैसे वो मकतबा जाफरिया के कोई रहबरान या उलमा नहीं है, वो जनाब गैर शिया हैं और किसी खास एजेंडे के तहत हमारे मकतब में आए हैं, और बात फिर उलमा से बढ़ गई और मुज्तहिदीन तक पहुँच गई। उसकी ताज़ा शक्ल आपको, ये एक नाम निहाद मरकज़ वलायत है जिसने जनाब जो जो गुल खिलाए हैं, जो जो ज़ुबानें इस्तेमाल की हैं खामनाई हाफिज़ुल्लाह के बारे में, सिस्तानी हाफिज़ुल्लाह के बारे में, जनाब इमाम खुमैनी के बारे में और दीगर उलमा किराम के बारे में, इस शर्त से इनका एक जो लीडर है उसका नाम वैसे तो अबू ज़र है, लेकिन शर फैलाने में उसने कोई कमी ना छोड़ी, और उलमा और मुज्तहिदीन को ठीक है आपको इख्तलाफ़ था, आपको निज़ाम मर्जियत से इख्तलाफात थे, आप उनको इल्मी तौर पे पेश करते, आपकी बात ज़्यादा सुनी भी जाती, लेकिन इन्होंने जनाब यानी ये ताज़ा शक्ल है, काम पीछे से डला हुआ है, काम जब से आपने ये मिंबर जनाब कुछ आबदियों के और कुछ तौंसवियों के कुछ मुल्तानियों के हवाले किया, काम तब से डलना शुरू हुआ, और ये मैं इसका ज़िम्मेदार सिर्फ उलमा को समझता हूँ, इनकी दसरस में था जनाब, ये क्या नहीं कर सकते, आप कैसी बात कर रहे हैं। मुफ्ती जाफर साहब ने जनाब उस वक्त अला के तादाद शिया क्या थी, एक धरना दिया, आरफ हुसैनी साहब के लात आपके सामने हैं जी, और सॉरी मुफ्ती जाफर साहब के बाद मैं वो भूल गया, आरफ हुसैनी साहब का शहादत के बाद जो काम डलना शुरू हुआ ये सियासी धड़ेबंदियों का, वो मैं शायद शुरू में मुफ्ती जाफर आरफ हुसैनी साहब के बाद जी, तो इनके पास कौन सी कुव्वत नहीं थी, कौन से वसाइल की इनके पास कमी है, खुदा की कसम ये लोग गिरेबानों से पकड़ के इन गालियों को मिंबर से उतारने की कुव्वत रखते हैं, कानूनी भी, अखलाकी भी और सियासी भी और अवामी भी, यानी ये आज भी अक्सरियत इनके साथ है, लेकिन ये खामोश रहे, तो ये काम उधर से डलना शुरू हो गया था, जो आज जदीद मरकज़ वलायत नाम निहाद जो है उसकी शक्ल में आपके सामने मौजूद है। तो ये जो काम पांचवा सबब है वो ये कि उलमा दुश्मन ग्रोह मकतब के अंदर से तैयार होना शुरू हो गया,
और एक दूसरी तरफ भी इंतहाओं को छूता हुआ उलमा की परस्तिश तक की हद तक जाने वाला ग्रोह तैयार हो गया। यानी बदतमीज़ियों के अलावा जिस बंदे ने किसी आलम से इल्मी इख्तलाफ कर दिया तो उसकी ज़बानें गुंग कर दी गईं, उसको जनाब कड़े पहना दिए गए इस जुर्म में कि उसने इल्मी इख्तलाफ का इजहार क्यों किया। बंदा पूछे कि मासूम तो सिर्फ 14 हैं, 15वां तो मासूम कोई नहीं। तो जब 15वां मासूम कोई नहीं तो इसका मतलब है कि उनकी इल्मी बात से इख्तलाफ भी हो सकता है जी, उनसे खुद भी गलती हो सकती है, चाहे फुकहा मुज्तहिदीन हो, भाई मासूम तो नहीं है। किसी ने दायरे अदब में रह के भी इख्तलाफ किया तो उसको जनाब इसकी कड़ी सजा दी गई कि तू होता कौन इख्तलाफ करने वाला। तो ये जो दूसरी तरफ एक इंतहा पसंद उलमा की दुश्मनी तक आ गया, एक उलमा की परस्तिश तक आ गया, उलमा परस्ती तक आ गया, ये दो ग्रोहों की तकसीम ने मसलन किसी ने निज़ाम तकलीद के ऊपर अपनी कम अकली के बायस कुछ सवालात खड़े कर दिए शियत से फ़र्क, किसी ने निज़ाम वलायत फ़कीह को कहा कि भाई हमारी समझ में नहीं आता, ईरान का अपना एक निज़ाम है, ठीक है, हमें कोई वाज़ह दलाइल नहीं मिल रहे, भाई उसको कायल करो, हमें कोई वाज़ह दलाइल नहीं मिल रहे कि इमाम जो है वो कहते हैं मेरा कोई नायब ख़ास नहीं होगा, जो दावा करेगा वो झूठा है, जो मुझे मिलने का दावा करेगा मुझसे डायरेक्ट दायात लेने का वो झूठा है, झूठा है, झूठा है। अब नियाबत आमा है, उसमें हर जो मुज्तहिदियाँ हर वो अहले इलम जो उनकी अहदीस को पढ़ता है, सीखता है, अवाम तक पहुँचाता है, उस नियाबत आमा में तो सारे शामिल हैं। तो अगर किसी ने इन तहफ़ुज़ात का इजहार कर दिया शियत से फारग, MI6 का एजेंट फलाना टिंगना, तो ये जहाँ इस मकतब को डंट डाला उलमा दुश्मनों के ग्रोह ने, उससे बड़ा डंट डाला उलमा परस्तों के ग्रोह ने कि जिन्होंने लोगों के जान को फलने फूलने नहीं दिया, मौका नहीं दिया। यानी मौला कहते हैं कि मोमिन आज़ाद है, तफक्कर करे, तदब्बुर करे, सवाल आदा इलम है, सवाल करे। उलमा और उलमा परस्त कहते हैं ना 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 ना, सवाल नहीं आलम से करना, तेरी हैसियत ही भाई क्या है, तू सरफ़ो नैब पढ़ा हुआ है, तू फलाने मदरसे से पढ़ा हुआ है, तू कुरान की आयत पढ़ के अगर किसी तजब्बब का शिकार है कि यार बताया ये जाता है कुरान ये कह रहा है, तो आओ किसी आलम से पूछ लें, तो वो आलम से सवाल करना तेरी गुस्ताखी है, तू किधर आ गया। तो उलमा दुश्मनों की तरह उलमा परस्तों ने भी डंट डाले लोगों के जहान को जनाब, बिल्कुल वो जैसे डोले शाह की चूहियाँ हमारे मुआशरे में हैं कि जिनके बारे में मशहूर है, उर्फ में मशहूर है, मैंने देखा तो नहीं कि बचपन में उनके जहनों पे वो कड़े डाल दिए जाते हैं, उनके सरों पे सॉरी वो कड़े टाइप की चीज़ डाल दी जाती है कि बाकी धाड़ तो बढ़ता रहता है, सर छोटे रह जाते हैं। इन उलमा परस्तों ने भी ये डंट डाला कि इन्होंने लोगों को इस हद तक डरा दिया, धमका दिया और शियत से फारिग करार देना शुरू कर दिया कि लोगों के जहन जो है ना वो उन कड़ों की, वो डोले शाह की चूहियों के बेचारों की मानिंद, इनके जिस्म तो बढ़ते गए लोगों के, सर भी बढ़ते गए लेकिन इल्मी तौर पे जहान मुकैद होकर रह गए। लोगों के जहनों में सवाल आना भी तो डरना कि उन्हें कुट पै जाएगी, फतवा लग जाएगा। लोगों ने एक बहुत बड़े हमारे हाल में बामल हैं, मैं अब आपको क्या बताऊँ, मैंने उनकी कुतब का तारफ़ भी पेश कराया, मरहूम हो गए, अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, हम नाम नहीं लेते, उनके घर में जनाब वाई फायरिंग हुई हैं, हमले हुए हैं, क्यों कि इन्होंने एक मकतब की बहुत बड़ी शख्सियत के कुछ इल्मी बातों से इख्तलाफ किया था। लो ये है मेरे मोहतरम सूरत हाल, ये हैं वो पांच बुनियादी इसबाब जिन्होंने आज मकतब और मिल्लत को, और आज भी आप देख लें किसी का मुंह मशरक़ की तरफ, किसी का मगरब की तरफ, शुमाल जनूब कौम बीच में जनाब लावारसों की तरह इधर देख रही उधर देख रही इधर देख रही, कभी उसका मुँह कभी उसका मुँह, कभी कोई मसले नज़र आ रहा है कभी कोई मसले नज़र आ रहा है। ये जनाब सूरत हालें थी, ये वो पांच बुनियादी इसबाब थे जो आपकी खिदमत में हमने मुख्तसरन पेश किए हैं, वो कि उनके ऊपर घंटों के घंटे भी गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन फ़िलहाल इख्तसारे वक्त के पेश नज़र इस मामले को आज के इस वीडियो के हिस्से में हम ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह मुहर्रमुल हराम से पहले ऐसे और भी हम सिलसिले लेके आएंगे, ऐसी और भी इसबाब लेके आएंगे कि जिनकी वजह से हमारे एक खूबसूरत मकतब को, एक तौहीदी मकतब को बदकिस्मती से जो पहचान मिली वो शिर्क और गलूव पर मुबनी फतवों की पहचान मिली, जिसमें 50% अगर बरादरान की जनाब हुसैन फहमी है हमारे बारे में, तो 50% हमारे भी कुछ करतूत हैं जिन्होंने लोगों के इस चीज़ को बढ़ावा दिया और लोगों को ये भी मजबूर किया कि मीडिया पर इनके बंदे आके इतिहाद इतिहाद अमन अमन की बातें करते हैं, मीडिया पर इनके बंदे हमें खामना साहब के फतवे दिखाते हैं, मुकद्दसात अहले सुन्नत की तोहीन हराम है, जनाब सिस्तानी साहब का फतवा दिखाते हैं, मत कहो अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, कहो कि वो हमारी जान है, और इधर जनाब आसफ़ अलवी जैसे खबीस सरेआम तोहीन करते हैं, आकल जैदी जैसे खबीस सरेआम तोहीन करते हैं। वो एक पिछले दिनों पिछले साल करीब वायरल हुआ
एक जाकर जनाब नासिर मिल्लत साहब के सामने खड़े होकर क्या क्या मस्करे पान कर रहा है, तो इनके अगर ये मुखलिस हैं, इनके फतवे असली हैं, तो क्यों नहीं इन लोगों के ख़िलाफ़ एक्शन लेते। मैं कहता हूँ एक्शन आप उसको अंदर करवा दें, वो ज़मानत करा लें, ये कोई एक्शन नहीं है। एक्शन ये है कि प्रॉपर एक अलामिया जारी करें हुजूर कि ये बंदे आज के बाद मिंबर हुसैनी पर नहीं बैठेंगे। अदालत जाएं, पार्लियामेंट का दरवाज़ा खड़काएं, उनको कहें कि जनाब इन कायद से हट के कोई बंदा मेंबर से कोई बात करेगा तो वो कादियानियों मरजईयों बदबख्तों की तरह खारिजुल इस्लाम है, खारिज शियत है। ये एक्शन, ये कोई एक्शन नहीं है। हम मजम्मत करते हैं, हम फलाना करते हैं, हम 2 लाख जुर्माना डालते हैं, हम जनाब FIR कटाते हैं, ये कोई मजम्मत नहीं है। और जिगर पैदा करो, कौम को सच बताओ, सरेआम आके कहो कि खारिज शियत है, आज के बाद जो बंदा इनको मजलिस पढ़ाएगा वो भी शियत से खारिज समझा जाएगा। देखो इनका रास्ता रुकता है कि नहीं रुकता, लेकिन ये आप करोगे नहीं, क्योंकि बात घूम फिर के वहीं आ जाती है। मैं एक जाकर को भी 2 लाख 5 लाख दे रहा हूँ, अपैरली मैं जनाब 2-3 मदरसे भी चला रहा हूँ, तो किसी मदरसे के प्रिंसिपल में क्या हिम्मत के उठ के मेरी मजलिस पढ़ने वाले के ऊपर फतवा लगा दे। ना ना ना, लाहौल वाला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अली अज़ीम व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आला आलिही तय्यिबीन तहिरीन।